कुछ दिन पहले मध्य प्रदेश के 6 बच्चों की मौत कफ सिरप पीने की वजह से हो गई थी। और ये कफ सिरप का डेट तो बहुत लंबा रहता है, लेकिन अगर आपने एक बार ढक्कन खोला तो वो दवा 1 महीना तक ही सेफ रहता है। उसके बाद से जो है इन दवाओं में जो है छोटे छोटे फंगस, छोटे छोटे जो है जीवाणु उत्पन्न होने लगते हैं, जिसके वजह से बच्चों के किडनी, लिवर को पूरी तरह से डैमेज कर देता है। और इसीलिए जो है बच्चों की ये मौत हो रही है। हालांकि डॉक्टर भी जो है ये दवा को भी पीने से कतरा रहे हैं, क्योंकि उन्हें भी लग रहा है कि हो सकता है कि मेरी तबीयत खराब हो सकती है और ये दवा पीने से मेरी मौत भी हो सकती है। इसीलिए डॉक्टर भी जो है इस दवा को पीने से जो है कतरा रहे हैं, डर रहे हैं।